गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू ऑल आर फाइन. सो इन प्रीवियस क्लास वी हैव कम्प्लीटेड द टॉपिक ऑफ इनपुट डिवाइसेस. ओके, सो वी आर गोइंग टू मूव टू द नेक्स्ट लेवल, दैट इज ऑफ प्रोसेसिंग डिवाइस. सो वी हैव स्टडीड दैट कंप्यूटर इज अ मशीन दैट वर्क्स इन थ्री स्टेप्स: इनपुट, प्रोसेस एंड आउटपुट. वी हैव स्टडीड अबाउट इनपुट devices through which we give input to the computer. Now today we are moving to the next step of process. Okay, so how do a computer process the information that is given to it, and what part of computer help the computer to process a data and give the result? Okay, so let's study about today's topic, that is processing devices. What is a processing device? Anything which process the data that is given to the computer, that is a processing device. And this, here we are going to study about central processing unit, abbreviated as CPU. That means CPU is the short form of central processing unit. And here you can see the picture of a CPU. Okay. In our body, the brain has an important role to play. The activities that we perform are the results of the signals that we receive from our brain. So in our body, okay, our brain, it plays a very important role. It has an important role. Why? Because everything that we do, okay, that we do, that we perform, is because of the signals that we receive from our brain. So our brain tells us, okay, that if I want to pick up this pen, then our brain send a signal to this hand and it will pick up this pen. So brain, it has an important role, and the signals that we receive from brain, and because of that signal we perform the various activities in our life. Okay, so similarly CPU is also the brain of computer. So we will study how CPU is the brain of computer. Likewise, CPU is the brain of a computer, where it processes and stores the information, performs calculations and sends the result to the output devices. It performs all the jobs that we want it to do. It is also known as the system unit. So in the same way, like our brain, our brain, it has an important role, and whatever we do, whatever activities that we perform, are the result of the signal that we get from our brain. In the same way, CPU is also called the brain of computer. Why? Because it processes the data that we enter into a computer with the help of any input device. It processes the data, then it stores the information, it performs various calculations like multiplication, addition, multiplication and other things, and then it will send the result to the output device. Okay, so it performs all the job that we want it to do. Whatever we want to do, it performs all the job. Hence it is called the brain of computer, and it is also sometimes called system unit. Okay, so it is the picture of CPU. CPU जो है वो उसको शॉर्ट फॉर्म है CPU, किस चीज़ का? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का. आज हम जो है प्रोसेसिंग डिवाइसेस के बारे में पढ़ रहे हैं. हमने जो है पढ़ा हुआ था पहले की क्लास में कि जो हमारा कंप्यूटर है वो एक थ्री स्टेप पे चलता है, इनपुट, प्रोसेस, आउटपुट साइकिल पे. इनपुट में तो हम देते हैं भाई इंफॉर्मेशन, डेटा एंटर करते हैं विद द हेल्प ऑफ इनपुट डिवाइसेस. ठीक है, अब जो ये डेटा कंप्यूटर के अंदर गया है उसको प्रोसेस करने का काम जो करते हैं उसको बोलते हैं प्रोसेसिंग डिवाइसेस. तो ये डेटा को प्रोसेस करता है और डिजायर्ड रिजल्ट हमें देता है. ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है प्रोसेसिंग डिवाइसेस का, और इसमें हम पढ़ रहे हैं सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट. सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट शॉर्ट फॉर्म हो जाती है इसकी CPU.
ठीक है, जैसे हमारी बॉडी में हमारा दिमाग सभी इम्पॉर्टेंट रोल को करता है, जो भी हम एक्टिविटीज़ करते हैं, जैसे हम लिख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, याद कर रहे हैं, ये सब एक्टिविटीज़ हम कैसे परफॉर्म कर रहे हैं, हमारा जो दिमाग है वो सिग्नल्स भेजता है जिसकी हेल्प से हम जो है एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। जैसे कि ये चीज़ है, पेन पड़ा है, ये मेरे को उठाना है, तो ये उठाने का सिग्नल मेरे ब्रेन ने मेरे हाथों को भेजा है, तो मेरे हाथों ने ये उठाया है। तो ब्रेन का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल है। तो जैसे हमारी बॉडी के अंदर ब्रेन का इम्पॉर्टेंट रोल है, वैसे ही सीपीयू को भी कंप्यूटर का ब्रेन कहा जाता है। ठीक है, जहाँ पे जो है ये प्रोसेस करता है इन्फॉर्मेशन को। प्रोसेस का मतलब जो भी हमने डेटा दिया है कमांड लगा के कि मल्टीप्लाई करना है भाई 2 और 4 को, तो वो मल्टीप्लाई करके रिजल्ट तक लेके आएगा कि भाई 2 मल्टीप्लाई 2 4 है। तो ये होता है प्रोसेसिंग। ठीक है, फिर इसको स्टोर भी कर सकता है इन्फॉर्मेशन, जैसे आप अपनी वीडियोज़ है या फोटोज़ है ये सब सेव कर सकते हो ना कंप्यूटर के अंदर, वैसे ही तो स्टोर भी कर सकता है इन्फॉर्मेशन, कैलकुलेशन परफॉर्म कर सकता है, और उस कैलकुलेशन को परफॉर्म करने के बाद ये रिजल्ट कहाँ पे भेजता है, आउटपुट डिवाइसेस में। ठीक है, आउटपुट डिवाइसेस के बारे में भी हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। तो ये सभी जो भी जॉब का मतलब जितने भी कार्य होते हैं, जितने भी काम होते हैं, जो भी हम करवाना चाहते हैं ना कंप्यूटर से, जैसे प्लस है, मल्टीप्लाई है, हमें कुछ भी करवाना है, तो वो सब कौन करता है, हमारे लिए सीपीयू करता है। तो इसको हम सिस्टम यूनिट भी बोलते हैं। और ये आप जो है सीपीयू की पिक्चर देख रहे हो, तो मोस्टली सभी बच्चों ने ही जो है सीपीयू को देखा होगा, जो कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, जिसको हम ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर भी बोलते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट, द सीपीयू हैज थ्री पार्ट्स। नाउ दिस इज इनपुट डिवाइस, दिस इज आउटपुट डिवाइस, दिस इज द प्रोसेसिंग, ओके, हियर इट इज द सीपीयू। नाउ सीपीयू हैज थ्री पार्ट्स, मेमोरी यूनिट, कंट्रोल यूनिट, अरिथमेटिक लॉजिकल यूनिट, अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। ओके, सो 1, 2, 3, दिस इज द 3 मेन पार्ट ऑफ अ कंप्यूटर, मेन पार्ट ऑफ अ सीपीयू। ओके, नॉट कंप्यूटर, इट इज द मेन पार्ट ऑफ द सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। सो नाउ लेट्स स्टडी अबाउट फर्स्ट मेमोरी यूनिट। मेमोरी यूनिट इज एब्रिविएटेड एज MU, सो MU इज द शॉर्ट फॉर्म ऑफ मेमोरी यूनिट। So from the name itself we can easily remember that this unit stores information temporarily or permanently according to our need. So memory, okay, so memory unit, what it do, it saves or it stores information either temporarily or permanently based on our needs. Second is ALU, it is the short form and its full form is arithmetic and logical unit. This unit performs all arithmetic calculations and logical operations. So everything like plus, minus, multiply, divide, these are arithmetic and logic, arithmetics, okay, calculation. This is done with the help of ALU, arithmetic and logic unit. It is a part of CPU. Okay. Now the last comes CU. CU means control unit. The control unit works like a traffic police and manages all the operations of a computer. So you can basically say it works as a traffic police. And what does a traffic police? It will means manage, okay? It will manage all the operations of a computer. So, CU, control unit, it tells the how it manage operation. It manage operation by telling the memory unit and arithmetical unit, input and output device, how to respond to the instruction that we have sent to the processor. So in this way, control unit manages all the operation of the computer. Okay? तो जो है यहाँ पे आपको बताया गया है कि CPU के भी ना 3 पार्ट होते हैं, मेमोरी यूनिट, कंट्रोल यूनिट, अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। ये CPU, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के ये 3 पार्ट है। अब हम जो है इसको डिटेल में पढ़ेंगे।
मेमोरी यूनिट का शॉर्ट फॉर्म है MU. मेमोरी यूनिट के नाम से ही पता लग रहा है कि यहाँ पे ना स्टोर होती है इंफॉर्मेशन, या तो टेम्परेली स्टोर होंगी या परमानेंटली. परमानेंटली का मतलब जो हमेशा के लिए स्टोर होती है, टेम्परेली का मतलब जो थोड़े टाइम के लिए स्टोर होती है. ठीक है, तो ऐसे हम स्टोर कर सकते हैं इंफॉर्मेशन मेमोरी यूनिट के अंदर. ALU का मतलब होता है, ये शॉर्ट फॉर्म है, इसका फुल फॉर्म है अरिथमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट. तो ये जो है अरिथमेटिकल कैलकुलेशन, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड, ये लॉजिकल ऑपरेशन होता है ना, जैसे ग्रेटर देन की कौन सा नंबर किससे ग्रेटर है, स्मॉलर देन, ये सब लॉजिकल ऑपरेशंस या अरिथमेटिकल ऑपरेशंस, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड, इन सबको करने के लिए हमारा ALU जो है अरिथमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट ये सारे काम परफॉर्म करता है. CU का मतलब होता है कंट्रोल यूनिट. कंट्रोल यूनिट जो है ना ट्रैफिक पुलिस की तरह काम करती है, और जो भी कंप्यूटर में जितने भी ऑपरेशंस हैं उन सबको मैनेज करती है, संभालती है, देख बताती है कि कैसे करना है. तो बेसिकली कंट्रोल यूनिट जो है मेमोरी, कंप्यूटर की मेमोरी को, ALU को, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को जो उसके साथ कनेक्टेड है, उन सबको इंस्ट्रक्ट करती है कि जो भी आपके पास डेटा है उसको किस तरह से रिस्पॉन्ड करना है, इसका इंस्ट्रक्शन देती है. तो ये मैनेज करती है. ठीक है, सो टुडे वी हैव स्टडीड अबाउट प्रोसेसिंग डिवाइस, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट CPU एंड इट्स मेन थ्री इट्स पार्ट्स, मेमोरी यूनिट, कंट्रोल यूनिट एंड अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट. ओके, सो इन दिस फ्यू वर्ड्स आर देयर लाइक एक्टिविटीज. एक्टिविटीज मीन्स वट एवर वी डू और परफॉर्म, जैसे कि हम भागते हैं, खेलते हैं, ये सारी चीज़ें, पढ़ते हैं, रीड करते हैं, सब एक्टिविटीज में आता है. ठीक है, और उसके बाद आता है हमारा एक वर्ड जॉब्स. जॉब्स का मतलब जो भी काम होता है ना उसको हम जॉब्स कहते हैं. इट परफॉर्म ऑल दी जॉब्स, सारे काम करता है, कार्य, काम. ठीक है, उसके बाद हमारा इसमें एक वर्ड है टेम्परली, यानी कि जो हमेशा के लिए नहीं होता, कुछ टाइम के लिए होता है, उसको टेम्परली कहते हैं. परमानेंटली जो हमेशा के लिए होता है, ठीक है, उसको कहते हैं परमानेंटली. ठीक है, तो कुछ मेमोरी होती है वो टेम्परली स्टोर होती है, कुछ परमानेंटली हमारी नीड यानी कि ज़रूरतों के हिसाब से. नीड का मतलब ज़रूरतों के अकॉर्डिंग. ठीक है, अरिथमेटिक कैलकुलेशन का मतलब प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड. मैनेजर्स का मतलब किसी भी चीज़ को ना हैंडल करना, या दूसरों को भाई बताना कि क्या चीज़ कैसे कैसे होंगी. ठीक है, तो ये बस इम्पॉर्टेंट वर्ड थे इसमें. सो आई होप यू अंडरस्टूड टुडेज क्लास. इन आवर नेक्स्ट क्लास वी विल डू आउटपुट डिवाइसेस, एंड इन दैट वी विल स्टडी अबाउट मॉनिटर. ओके, सो प्लीज रीड दिस चैप्टर एट लीस्ट टू टाइम. I hope you understood today's class. Thank you so much. Have a nice day. Bye.